सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ऋतिक टेक्निकल सपोर्ट। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे ओप्पो डिवाइस में आपका अगर कीबोर्ड में टाइपिंग नहीं होती, टाइपिंग में अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो कैसे आप यह प्रॉब्लम को फिक्स करेंगे। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। ओके, सो जब आपको इस टाइप की प्रॉब्लम आती है आपके ओप्पो के डिवाइस में तो सिंपल आप यहाँ पे दो मेथड का यूज़ करेंगे। पहला मेथड तो ये कि आपको अपने ओप्पो के डिवाइस को एक बार रीस्टार्ट करके ऑन करना है। हो सकता है आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी, या फिर अगर ये तरीका काम ना करे तो सेकंड आपको जाना होगा सेटिंग्स पे। ठीक है, सेटिंग्स पे जाने के बाद जो है आपको ऐप्स पे क्लिक करना होगा। ऐप मैनेजमेंट पे क्लिक करिए एंड यहाँ पे आपको देखिए कीबोर्ड तो अगर काम नहीं करेगा तो आपको स्क्रॉल डाउन ही करना है, यहाँ पे जीबोर्ड पे क्लिक करना होगा। ठीक है, इस टाइप का आपको इंटरफेस मिलेगा। देन आप इसके स्टोरेज यूजेज पे क्लिक करेंगे। सिंपल आपको रेड कलर में क्लियर डाटा का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है एंड डिलीट पे क्लिक करना है। सिंपल आपको अपने जीबोर्ड का डाटा क्लियर करना है। जैसे आप लोग डाटा क्लियर करेंगे जो भी गलत एक्टिविटी हुई होगी सब कुछ डिफ़ॉल्ट हो जाएगा। देन आपकी जो प्रॉब्लम है वो भी सॉर्ट आउट हो जाएगी। ओके, सो टॉपिक इज कवर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।